बकरा हैगा और यूँ समझ लो पत्ते खानों का टापरा, बहुत ही खूबसूरत चीज़ 2026 लवर के लिए बहुत ही प्यारी चीज़ हैगी। माशाल्लाह माशाल्लाह से फुल एक्टिव बच्चा है। सीना भी इसका आपको दिखा रहा हूँ मैं और कमर भी देख सकते हैं कि इसकी बहुत ही प्यारी सी चीज़ है। साथ भाई ख्याल करो, थोड़ा सा ख्याल करो, हमारे खातिर थोड़ा सा ख्याल करो। चलो आपकी मोहब्बत में अगर कोई जोड़ी लेगा तो 5,000 कम कर दो। और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी ब्यूटी है। शहजाद भाई इसकी क्या स्टोरी बच्चे की? सही भाई, ये भी 2 दांत बकरा खस्सी माशाल्लाह। अच्छा, ये भी 2 दांत बकरा जी, खस्सी माशाल्लाह से 2 दांत का खस्सी बकरा है, फुल गुलाबी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एनिमल शौकीन। मैं मौजूद हूँ हर जुमेरात की तरह इस जुमेरात भी शहजाद भाई के पास। और शहजाद भाई आज हमारे को शौक करवाएंगे कुर्बानी के बकरों का। शहजाद भाई क्या क्या शौक है आज? आज शौकीनों को 2 दांत का शौक कराएंगे खस्सी बकरों का माशाल्लाह। खस्सी बकरों का शौक है आज माशाल्लाह से। बकरे आपको दिखाएंगे और रेट के बारे में बताएंगे कि आज क्या रेट चल रहे हैं शहजाद भाई के। तो वीडियो का स्टार्ट देते हैं, जुड़े रहे हमारे साथ एंड तक के और देखें मजेदार सी वीडियो। हर जुमेरात की तरह इस जुमेरात भी इंशाल्लाह ताला बेहतरीन बकरे हैं। शौकीनों माशाल्लाह से हमारे शहजाद भाई ने एक शेरा प्रिंट का बहुत ही खूबसूरत सा बकरा निकाल दिया। डिटेल देंगे हमारे शहजाद भाई। शहजाद भाई क्या डिटेल है बच्चे की? साजिद भाई अबलक बच्चा है माशाल्लाह, 2 दांत है, दूसरा निकाल रहा है, एक निकाल दिया है, एक निकाल रहा है माशाल्लाह 2026 की कुर्बानी के लिए फुल तैयार है। जी, कि जी, दांतों जी। में 2 हो चुका है। दांत जरा चेक कराएं हमारे शौकीनों को सबसे पहले तो इसके। एक निकाल दिया, एक अभी निकाल रहा है माशाल्लाह से ये चेक कर सकते हैं कि बिल्कुल 2 पेवर 2 दांत बकरा शेरा प्रिंट के अंदर। शहजाद भाई अगर रेटों की बात करें तो साजिद भाई आपकी मोहब्बत में 48,000 रुपए का। कितने का? 48,000 48,000 रुपए का बकरा। डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। फ्री है। माशाल्लाह से शौकीनों 2026 की कुर्बानी के लिए सबसे पहले शेरा प्रिंट और बहुत ही खूबसूरत बकरा 48,000 रुपए की रेट दिया हमारे शहजाद भाई ने। माशाल्लाह से बकरा आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी चीज। शहजाद भाई कुछ खिला पिला के दिखाने जरा शौकीनों को हमारे। माशाल्लाह से बकरा चेक करें, फुल एक्टिव, जानदार और शानदार और प्रिंट का तो बहुत ही खूबसूरत फुल शेरा प्रिंट के अंदर है। माशाल्लाह से 2026 की कुर्बानी वालों माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं। शहजाद भाई के रेट हैं आज के 48,000 रुपए के। पहला बकरा दिखाया माशाल्लाह, इसी तरह और मजीद बकरे आपको दिखाते हैं। और ये देख सकते हैं फुल एक्टिव और जानदार बकरा माशाल्लाह। होए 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 माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत व्हाइट कलर का एक और बच्चा निकाला है शहजाद ने। शहजाद भाई क्या पैसे हैं इसके? साजिद भाई 45,000 रुपए। 45,000 रुपए। कुछ कमी पेशी? नहीं कमी पे, कमी पेशी बिल्कुल भी नहीं है। नहीं, थोड़ी बहुत मोहब्बत, नहीं डिलीवरी फ्री है। मोहब्बत करके बताया, मोहब्बत करके हमारे शहजाद भाई ने बताया 45,000 रुपए का बकरा है 2026 की कुर्बानी के लिए। दांतों में कैसा हो गया? 2 दांत है। दांत जरा चेक कराओ। माशाल्लाह से ये चेक कर सकते हैं, दांत पेवर 2 दांत का बकरा हैगा और यूँ समझ लो पत्ते खानों का टापरा, बहुत ही खूबसूरत चीज़ 2026 लवर के लिए बहुत ही प्यारी चीज़ हैगी। 45,000 रुपए के रेट है हमारे शहजाद भाई की। डिलीवरी पूरे कराची में इसकी फ्री है और माशाल्लाह से फुल एक्टिव बच्चा का। शहजाद भाई थोड़ा चला फिरा के दिखाएं। माशाल्लाह से आप माल देख सकते हैं, खाने पीने का भी एक्टिव है और साफ सुथरा खूबसूरत माल है माशाल्लाह से, फुल फ्रेश। फिर भी आप लोग अपनी तसल्ली करके लें। माशाल्लाह 45,000 रुपए के रेट है कि रेट आप बताइएगा कमेंट्स में लाजमी कि शहजाद के कैसे लग रहेंगे। माल माशाल्लाह से बेहतरीन है। 45,000 रुपए में 2026 लवर्स के लिए बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। माशाल्लाह से शहजाद भाई ने 2 बच्चे और निकाले पत्ते कानों के अंदर। शहजाद भाई क्या स्टोरी दोनों बच्चों की? जी 2 दांत बकरे दोनों माशाल्लाह खस्सी। दोनों पेवर 2 दांत देंगे। दोनों जी, पेवर जी। 2 दांत 2026 की कुर्बानी के लिए माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे बच्चे। अच्छा शहजाद भाई ऐसा लग रहा है सारे एक ही जैसे बकरे लेके आ गए हो आप? नहीं साजिद भाई ये देखने में एक जैसे हैं और ये अलग अलग है अलग अलग। अच्छा जी, इसके क्या जी। रेट देंगे? इनके 1 लाख रुपए 50-50। अरे शहजाद भाई ख्याल करो, थोड़ा सा ख्याल करो, हमारे खातिर थोड़ा सा ख्याल चलो करो। आपकी मोहब्बत में अगर कोई जोड़ी लेगा तो 5,000 कम कर दूंगा। 95,000 रुपए की जोड़ी जी, जी। पड़ेगी। 95,000 में भाईजान ये जोड़ी मिल जाएगी आपको 2026 के लिए। डिलीवरी पूरे कराची है फ्री है। दांतों में कैसे हैं? 2 दांत है। दोनों 2 दांत है जी, जी। माशाल्लाह से। बच्चे आप चेक कर सकते हैं, फुल एक्टिव, जानदार और शानदार। थोड़ा चला फिरा के दिखाएं शहजाद भाई। माशाल्लाह से माल की सबसे बड़ी क्वालिटी होती है कि मुंह चल रहा हो। माशाल्लाह से आप बच्चे देख सकते हैं, 4 बच्चे अभी तक के दिखाएं, चारों के चारों फुल एक्टिव बच्चे हैं माशाल्लाह से। और सबसे बड़ी बात 3 तो इसके अंदर मुंडे दिखाएं, जैसे लग रहा है एक ही जैसे बच्चे पर ये सब अलग अलग हैं। 95,000 रुपए में जोड़ी पड़ी। अगर एक दाना लेंगे तो 50,000 रुपए का पड़ेगा। शहजाद भाई डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। फ्री है। जबरदस्त। हाय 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 गुलाबी लवर्स के लिए हमारे शहजाद भाई ने निकाल ही दिया एक अदद गुलाबी माशाल्लाह से है ट्रेडो के अंदर और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी ब्यूटी है। शहजाद भाई इसकी क्या स्टोरी बच्चे की? साजिद भाई ये भी 2 दांत बकरा खस्सी माशाल्लाह। अच्छा ये भी 2 दांत है बकरा जी, जी। खस्सी माशाल्लाह से। 2 दांत का खस्सी बकरा है, फुल गुलाबी है। शहजाद भाई पैसे पैसे 52,000 रुपए। कितने? 52,000 रुपए। डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। पूरे कराची में डिलीवरी फ्री है। 52,000 रुपए का बच्चा है। बच्चा आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी ब्यूटी। साथ में थोड़ा चला फिरा के भी दिखाएं हमारे शौकीनों को। चल आप देखें, ये बच्चा भी फुल एक्टिव, जानदार और माशाल्लाह खाने पीने का फुल एक्टिव है। 52,000 रुपए का ये बच्चा आपको पड़ जाता है। डिलीवरी पूरे कराची में फ्री। हमारे शहजाद भाई की माशाल्लाह से चीजें चेक कर सकते हैं, अभी तक जितनी भी चीजें दिखाई सब एक्टिव और माशाल्लाह खूबसूरत हैं माशाल्लाह से। और पत्ते कानों का टापरा माशाल्लाह से बच्चा आप देख सकते हैं, सीना वगैरह बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी चीज। शहजाद भाई क्या स्टोरी बच्चे की? साजिद भाई ये भी 2 दांत खस्सी माशाल्लाह। ये भी 2 दांत खस्सी है जी, जी। माशाल्लाह भाई। ये भी 2 दांत खस्सी है। शहजाद भाई पैसे 45,000 रुपए 45,000 में डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। फ्री है। माशाल्लाह से शौकीनों चेक कर सकते हैं, 45,000 रुपए का दाना है। जो माल भी दिखाया हमारे शहजाद भाई ने अभी तक के 50 से नीचे का सिर्फ एक दाना ऊपर था। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत चीज, बहुत ही प्यारी। और ये देख सकते हैं फुल एक्टिव,
थोड़ा चला फिरा के भी दिखाएं, खाना इसको कुछ खिलाएं जरा बच्चे को, ताकि शौकीनों को लगे हाँ भाई कुछ खाने पीने वाला भी। माशाल्लाह, ये चेक करें, जबरदस्त, गुड हो गया, कुछ खा ले भाई। ये चेक कर सकते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह से फुल एक्टिव बच्चा है। सीना भी इसका आपको दिखा रहा हूँ मैं, और कमर भी देख सकते हैं कि इसकी बहुत ही प्यारी सी चीज़ है। 45,000 रुपये का मिल रहा है 2026 की कुर्बानी के लिए। डिलीवरी पूरे कराची में साथ में फ्री है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अगर आज बात करूँ ना बकरों की, तो सारे बकरे एक ही जैसे लग रहे हैं। शहजाद भाई, ये भी अलग है, ये भी अलग है, ये भी कलर अलग है एक भाईजान। जैसे सारे जितना आपने माल दिखाया है सब एक ही जैसे लग रहे हैं। शहजाद भाई, इसकी क्या स्टोरी, क्या पैसे हैं? ये भी 2 दांत खस्सी माशाल्लाह। ये भी 2 दांत खस्सी जी, हैगी। और पैसे भाईजान इसके पैसे आपकी मोहब्बत में 50,000 रुपये मिल रहा है। मुंडा बकरा 2026 की कुर्बानी के लिए। डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। मतलब कुछ और थोड़ी बहुत, नहीं थोड़ी ये सी फाइनल बताया रेट, थोड़ी सी लेकिन करोगे? अच्छा कर लेना चलो, थोड़ा। आपके लिए 1000 छोड़ दूंगा। हमारे लिए 1000 छोड़ देंगे। थोड़ा चला फिरा के दिखाओ। पुनल भाई, दाना खिलाओ बकरे को। भाई दाना खिला रहे हैं बकरे को, माशाल्लाह से चेक कर सकते हैं। ये खाने पीने वाले बच्चे हैं माशाल्लाह से। और 2026 लवर्स के लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा माल। और रेट आप कमेंट्स में लाजमी बताइए कि आज शहजाद के कैसे लगे। शहजाद, डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है। फ्री है माशाल्लाह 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 से। एक और बच्चा निकाल दिया हमारे शहजाद भाई ने। बच्चा आप देख सकते हैं 2026 की कुर्बानी के। दांतों में ये भी 2 है, 2 खस्सी। दांतों में ये भी 2 है। खस्सी, जरा मुस्कुरा रहे होगे, कोई पैकेज वगैरह है? हाँ ना, डिले इसमें आज पहली वीडियो की वजह से मैं दे रहा हूँ। कितने का दे रहे हो, चलो बताओ? 40,000 का। 40,000 रुपए में ये बकरा मिल रहा है 2026 की कुर्बानी की। जरा दांत भी चेक कराएं। 2 है, 2 दांत बकरा है 2026 की कुर्बानी के लिए। पुनल भाई, थोड़ा घास भी चेक कराएं इसको जल्दी जल्दी। अच्छा शौकीनों, आज का जो माल दिखाया है आपको तकरीबन माशाल्लाह से सारा मुंडा खूबसूरत और फुल एक्टिव माल है। तो आपने हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहना है एनिमल शौकीन के साथ, और हमारी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है दोस्तों के अंदर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो अगली वीडियो तक का इंतजार करें। अल्लाह हाफिज़, जब तक के लिए। शहजाद भी डिलीवरी पूरे कराची में फ्री है।